अगर आप भी रात को अंडरवियर पहनकर सोते हैं तो इस वीडियो को जरूर देखिएगा। लेकिन दोस्तों, आप वीडियो तो देख लेते हैं लेकिन लाइक और चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते, तो पहले लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। अक्सर कुछ लोगों के दिमाग में ये सवाल आता है कि क्या रात में अंडरगारमेंट्स पहनकर सोना चाहिए या नहीं। तो बता दें कि एक्सपर्ट्स के मुताबिक ऐसा करना बिल्कुल गलत होता है, क्योंकि ऐसा करने पर कई सारी परेशानियां होती हैं। दरअसल हमारी बॉडी के हर पार्ट्स की तरह ही